बेचारे को बहुत गर्मी लग रही है। देखो कैसे लगवा रहा है बर्फ़ अपने सर में। बर्फ़ का टुकड़ा है, बाल निकल रहे हैं इसके। ठंडा ठंडा लग रहा होगा ना तो हटा भी नहीं रहा सर। देखो सीरू ले चाटेगा, चाट नहीं रहा है ये। मुंह में ठंडा लग रहा है ना देखो। और सर में लगाऊंगा, सर में कुछ नहीं कहेगा। देखो चिल्ड एकदम। तो भाई आप भी आपके घर के सामने जितने भी बेजुबान जो भी जानवर है उनके लिए प्लीज़ पानी रखो, और ठंडा एकदम कोई मटका वगैरह होगा उसमें पानी डाल के रख दो।